क्या आपको पता है सोलर सिस्टम का सबसे बड़ा वोल्केनो अर्थ पर नहीं है। इसका नाम ओलंपस मॉन्स है जो मार्स पर मौजूद है। इसकी ऊंचाई लगभग 22 किलोमीटर है, यानी माउंट एवरेस्ट से लगभग 2.5 गुना ऊंचा। लेकिन सिर्फ इसकी ऊंचाई ही नहीं, इसका फैलाव भी लगभग 600 किलोमीटर तक है। इतना विशाल कि अगर इसे अर्थ पर रख दिया जाए तो ये एक साथ कई राज्यों जितना बड़ा क्षेत्र घेर ले। और अगर आप इसके बिल्कुल नीचे खड़े होकर ऊपर देखें तो शायद इसकी छोटी भी न दिखाई दे। यानी ओलंपस मॉन्स सिर्फ मार्स का ही नहीं बल्कि पूरे सोलर सिस्टम का सबसे बड़ा वोल्केनो है